Hi everyone, welcome to Takshila Classes. This is Shri Pratik. We are going to discuss the current affairs for the defense aspect for the last 6 months in this session. We have already covered the first video and this is the second video in which we are going to discuss the current affairs for the defense section. So in the last section, we have discussed till 14th slide. So we'll be moving further with the current affairs now in this side. So till now, we have discussed till IDEX, right? That was defense expo is going to be held in this time in Lucknow. The last time, which was the first time, which was held in Chennai. So let's move to the next one. Indian Air Force launches multiplayer version of Indian Air Force, a cut above game. So it's a multiplayer version of interactive mobile game named Indian Air Force, a cut above game. This game lets the users experience the thrill of a flying a combat aircraft. The single player version of the game was first launched by Chief of Air Staff B.S. Dhanova. So yaad rakhiyega, Indian Air Force a cut above ek game shuru kiya, which is a, you can say, media game, interactive mobile game, right? So jisme Tejas, Rafael aur Mirage 200 SU-30 ye sab aircrafts ka experience hoga, virtual experience through this game, right? And this will be, the game allows Indian Air Force aspirants to experience first-hand roles of an air warrior and means to apply and appear for recruitment for the comfort of a mobile phone. It is available for Android and iOS also. So, iske do modes and team battles where players team up and the death match. Free for all, here the last man standing is the winner. Let's move to the next one now. India and US, a very important, rather, this I feel very, very important for your examination, Tiger Tram. It's a first time exercise which is involving the three services, that is Air Force, Naval and the military. So this is Tri-Services Amphibious Exercise conducted in Vishakhapatnam, Kakinada, Andhra Pradesh. Right? So ye India or US ke beach mein Tiger Tram. Right? This was held in simulations, you can say, 1200 Indian soldiers, airmen and soldiers are to participate in the exercise. You just need to know this is Tiger Tram. Tino exercises ka, Tino services ki exercise hogi ye. Ye aapko important hai. Nothing much important in this aspect. Demonstrate advanced interoperability, naval integration will exchange best practices. And baaki each of the vessels participating in the will be connecting to exchange knowledge and to established professional and personal relationship. Nothing much important. Just need to remember Tiger Tram, which is between India and US, and it was a tri-services amphibious exercise. Next one again important. It's a naval exercise, Samudra Shakti. And between whom, which two countries? India and Indonesia. Again, very important for your INET, for FCAT, for CDS, every exam. It's these exercises are very, very crucial. So this is Samudra Shakti in Bay of Bengal, right? Held between these India and Indonesia. This is to maritime cooperation, enhance interoperability, the exchange best practices between the navies of India and Indonesia. Indonesia mein ek cheez aur is baar hi current affairs mein important hai, kyunki inki nayi rajdhani shift ki gayi hai Jakarta se kahin. So just check it out where it is and do put it up in the comment section. And definitely check out the islands of Indonesia. This time they had asked the question in NDA paper, which of the following islands lie, does not lie on equator. So Indonesia ko properly dekhega. Islands mein it's called as archipelago. Group of islands are called as archipelago. So Indonesia jo ki equator pe lie karta, kuch islands equator pe nahi lie karta, wo check kijiyega. Java hai. But try to locate it in map so that you have a better understanding. Rather, I'll say whenever you are doing the current affairs, try to have an atlas or at least world map and India map with you, in front of you, so that you understand, you know the location, you see the capital, and at least try to understand through map, because that will definitely benefit you in your examination. So this is exercise yaad rakhega, Samudra Shakti, or exercise INS Kamota, India's anti-submarine warfare corvette, jointly exercising with Indonesia, Karai Usman Harun. Ye kuch nahi aapne yaad rakhna dost, aapko sirf ye yaad rakhna hai, Samudra Shakti, aur India ki taraf se INS Kamrota was the one which was participating. Next, Indian Coast Guard conducted regional level search and rescue workshop exercise RESAREX. Ye exercise hai RESAREX Goa coast pe, Coast Guard district headquarters, and to test efficiency and preparedness of ICG.
सो ये जो रीस आर एक्स है रिसर्च एंड रेस्क्यू वर्कशॉप है एंड टेबल टॉप एक्सरसाइज फॉलोड बाय अ सर्च एंड रेस्क्यू एक्सरसाइज एट सी. तो ये भी याद रखने का, आपको सिर्फ याद रखना रीस आर एक्स किसकी है, इंडियन कोस्ट गार्ड की एक्सरसाइज है राइट, और कहाँ पर, गोवा पे एक्सरसाइज हुई है. नेक्स्ट आइए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, गार्डन रीच शिप बिल्डर्स एंड इंजीनियर्स लिमिटेड. ये क्या है, एक PSU है जो कि कोलकाता में लोकेटेड है, GRSE. एक दो बारी पूछा भी हुआ. इन्होंने अभी अभी डिलीवर किया फास्ट पेट्रोल वेसल जिसका नाम है ICGS एनी बेसेंट. आई होप यू पीपल रिमेंबर एनी बेसेंट, होम रूल लीग वाली, और द फर्स्ट वुमेन टू प्रेसाइड ओवर कांग्रेस सेशन एनी बेसेंट. शी वॉज एन आयरिश वुमेन एंड हर टू बुक्स वर कॉमनवील एंड न्यू इंडिया. आई होप यू पीपल रिमेंबर होम रूल लीग जो कि 1916 में शुरू हुई थी एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो. सो याद रखिएगा उन्हीं के नाम पे ICGS एनी बेसेंट टू इंडियन कोस्ट गार्ड इन कलकत्ता, तो उस नाम की शिप शुरू की गई है और वो डिलीवर की है अभी GRSE ने, जो कि शिप बिल्डर्स हैं और गार्डन रीच ये PSU है हमारा. इट इज डेवलप्ड बाय इन हाउस बाय GRSE एज पर रिक्वायरमेंट स्पेसिफाइड बाय ICG. हैज़ अ स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक पोजिशन. सो काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर इस ये हमारी PSU जो कोलकाता में लोकेटेड है. पूछ सकते हैं कहाँ पे लोकेटेड और GRSE है क्या काम करती, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आई विल से. और इसकी जो स्पेशलिटी एनी बेसेंट वाली क्या है, मीडियम रेंज वेसल विद 50 मीटर्स इन लेंथ एंड 7.5 मीटर्स इन डेप्थ, डिस्प्लेसमेंट ऑफ नियरली 308 टन्स, इज इक्विप्ड विद 3 मेन इंजन विद एडवांस कंट्रोल सिस्टम. सो जस्ट रिमेंबर अबाउट ICGS any basin. Let's move to the next one now. DRDO igniter complex was inaugurated at high energy material research laboratory Pune. So dost DRDO ka ye igniter complex pehli bari banaya gaya hai kahan pe, high energy material research lab jo ki Pune mein. They can ask you high energy research lab DRDO ki kahan par hai, it's important, that is located in Pune. और वहाँ पर मेन पर्पस क्या होगा, डिज़ाइन प्रोसेस एंड इवेल्युएट इग्निशन सिस्टम फॉर एनी काइंड ऑफ DRDO प्रोजेक्ट्स. नेक्स्ट आइए, जो इग्निटर कॉम्प्लेक्स है इज इक्विप्ड विद सीव शेकर, ये कुछ नहीं दोस्त आपको याद करना, लेकिन HEMRL इंपॉर्टेंट है जो कि पुणे में स्थित है, रॉकेट बनाता है, पायरोटेक्निक, जहाँ पे भी पायर वर्ड आए मतलब फायर. सो पायरोटेक्निक डिवाइस जो कि फायर से मतलब बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर वाली डिवाइसेस, गन प्रोपेलेंट्स, हाई एक्सप्लोजिव सिस्टम्स, देन द मिसाइल्स लाइक इग्निशन सिस्टम फॉर पृथ्वी, अग्नि, नाग और आकाश, यही प्रोवाइड करता है. इन्होंने ही प्रोवाइड किया गन सिस्टम इनका, इग्निशन सिस्टम याद रखिएगा. इग्निशन सिस्टम हमारा कहाँ पर लोकेटेड है, DRDO जो भी मिसाइल बनाता है उसका इग्निशन सिस्टम पुणे से आएगा, HEMRL से. दिस इज इम्पॉर्टेंट, क्लियर है जी, ये क्योंकि अभी अभी इग्नाइटर कॉम्प्लेक्स इनाग्रेट हुआ. सो यही लिखा भी हुआ, टू डिजाइन प्रोसेस एंड इवेल्युएट इग्निशन सिस्टम फॉर एनी काइंड ऑफ DRDO प्रोजेक्ट्स, वो है इग्निटर कॉम्प्लेक्स DRDO का कहाँ पर, पुणे में. नेक्स्ट बढ़िए आगे, US बांग्लादेश नेवी एक्सरसाइज, इसमें इंडिया का लेना देना नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत जानेंगे कि कैराट एक्सरसाइज है 2019, कॉपरेशन ऑफ लॉट रेडीनेस एंड ट्रेनिंग, इट वॉज हेल्ड इन चट्टोग्राम, चिटगोंग के सिटी के पास है चट्टोग्राम, वहाँ पर ये एक्सरसाइज हुई है बिटवीन द नेवीज ऑफ US एंड बांग्लादेश. तो ये बाहर की कंट्री और स्पेशली बांग्लादेश के साथ क्यों, जस्ट टू हैव देयर ओन यू कैन से स्ट्रेटेजिक लोकेशंस इन द इंडियन ओशन राइट. जैसे चाइना ऑलरेडी काउंटर कर रहा है इंडिया को स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की तरह, उसी तरह US ने भी अब बेसिस बना रखे हुए हैं इंडियन ओशन में भी. ऑलरेडी इंडिया इज ऑल्सो डेवलपिंग, लाइक इफ यू रिमेंबर चिटगोंग पोर्ट डेवलप कर रहा है इंडिया राइट, इधर म्यांमार में सितवे पोर्ट डेवलप कर रहा है इंडिया, उसी तरह स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की तरह इनको भी काउंटर करने के लिए, जिसको हम कहते हैं गार्लैंड ऑफ डायमंड्स, जो कि इंडिया बना रहा है, इसके बारे भी हम डिस्कस करेंगे काफ़ी थोरली. नेक्स्ट भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट आपके पेपर के लिए, ये इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में अभी अभी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हुआ. क्यों इंपॉर्टेंट डिफेंस के लिए, क्योंकि मिलिट्री मेडिसिन, मिलिट्री एजुकेशन के रिलेटेड यहाँ पर MOU साइन किया, क्लियर है, बिटवीन मिलिट्री फॉर मिलिट्री मेडिसिन एंड मिलिट्री एजुकेशन बिटवीन आर्म फोर्सेज ऑफ द टू कंट्रीज. और उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है, ये भी याद है. इस साल दो राजधानियां शिफ्ट हुई हैं, चेंज हुई हैं नाम, एक तो आपने चेक करना, एक तो इंडोनेशिया का मैंने बताया, एक सेंट्रल एशियन दूसरी कंट्री है. मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा विच इज द कंट्री विच हैज चेंज इज कैपिटल इन द सेंट्रल एशियन, इट्स अमंग द सेंट्रल एशियन कंट्रीज,
दैट आई हैव गिवन यू द लीवरेज. सो याद रखें, इंडिया और यूएस किस कंट्री के साथ हमारा मिलिट्री के रिलेटेड कैंपेन बना, दैट इज इंडिया एंड उज्बेकिस्तान. क्लियर है जी? और दूसरी चीज़ आपने याद रखनी, इसकी एक्सरसाइज भी हुई है इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में, दुस्तलिक. प्लीज डू रिमेम्बर दुस्तलिक 2019. और उज्बेकिस्तान की राजधानी भी याद रखनी, ताशकेंट. ताशकेंट इतिहास में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है. दिस इज द प्लेस वेयर लाल बहादुर शास्त्री डाइड. अभी तक कॉन्स्पिरेसी है. और दूसरा ताशकेंट, इंपॉर्टेंट ताशकेंट एग्रीमेंट भी साइन हुआ था, राइट. थर्ड थिंग, ताशकेंट में ही हिस्ट्री में हमारी जो CPI कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जो कि MN रॉय ने स्थापित की थी, वो भी ताशकेंट में हुई थी. और जो राजधानी किसकी है? उज्बेकिस्तान की. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन नाउ. अगला जी, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन. ये भी मेरे को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन बनता है, क्योंकि इंडिया पिछले 2 साल पहले इंडिया और पाकिस्तान मेंबर बने हैं इसके, परमानेंट मेंबर्स. तो इसके मेंबर्स भी आपको चेक करने हैं. और रिसेंटली हमारी मिलिट्री एक्सरसाइज भी हुई है, अभी जॉइंट एक्सरसाइज ऑन अर्बन अर्थक्वेक सर्च एंड रेस्क्यू. क्लियर है? और वो भी इंडिया में हुई, तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है ये पॉइंट. क्लियर? न्यू दिल्ली में अभी SCO जॉइंट एक्सरसाइज ऑन अर्बन अर्थक्वेक सर्च एंड रेस्क्यू अभी एक्सरसाइज हुई है, ये याद रखना आपने. फॉलोड बाय अ मीटिंग बिटवीन SCO एक्सपर्ट्स एंड ऑफिशियल्स ऑफ मिनिस्ट्रीज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रिवेंशन एज वेल एज एलिमिनेशन ऑफ एमरजेंसी सिचुएशंस, राइट. सो SCO मेंबर कंट्रीज अभी आपको पता ही होगा, इसमें पार्टिसिपेंट सारी हो रही है, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रशिया, उज्बेकिस्तान और तजाकिस्तान. एक चीज़ ज़रूर मैप में लोकेट कीजिए, सभी की सभी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़. और एक जो कंट्री है जो इसकी मेंबर नहीं है, वो आपने मेरे को बताना. अभी बता रहा हूँ, तुर्कमेनिस्तान, जो सेंट्रल एशियन 5 कंट्रीज़ हैं उनमें से तुर्कमेनिस्तान SCO का मेंबर नहीं है. रशिया, चाइना तो है पहले के ही मेंबर. शंघाई रादर सिटी जो है वो चाइना में, यह सबसे पहला दुनिया का SCO, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे. तो याद रखिएगा ये जो अभी हुआ एक्सरसाइज. क्लियर है जी? दिल्ली में हुई है, तो SCO इंपॉर्टेंट है. ब्लॉक एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि काउंटर टेररिज्म और मनी लॉन्ड्रिंग, इस तरह के सारे चीज़ों के को काउंटर करेगा. दैट इज़ द होल रैशनल फॉर फॉर्मिंग SCO, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन. और रिसेंटली इंडिया और अपना पाकिस्तान मेंबर बने हैं, परमानेंट मेंबर्स. तो ये भी आपको याद रखना है जी. नेक्स्ट आ जाइए, ये तो अभी हमने पढ़ ही लिया, उज्बेकिस्तान के साथ जो मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है, दैट इज टू काउंटर इंसर्जेंसी एंड काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन इन माउंटेनियस रूरल एंड अर्बन रीजन्स. विल बिल्ड इंटर ऑपरेबिलिटी स्किल्स एंड कॉन्फिडेंस बिटवीन द टू आर्मीज एंड इनेबल शेयरिंग ऑफ द बेस्ट प्रैक्टिस बिटवीन द टू. तो ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, इसकी एक्सरसाइज किसके बीच में, और इसका नाम इस गलती से स्लाइड में नहीं है, वो है दोस्तलिक एक्सरसाइज इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में. और बाकी हम काफ़ी चीज़ें इसमें डिस्कस कर चुके हैं. नेक्स्ट आ जाइए, बॉर्डर पर्सनल मीटिंग बिटवीन इंडियन आर्मी एंड पीपल्स लिबरेशन आर्मी दैट इज ऑफ चाइना. वह कहाँ पे हुई? बुमला पास पे. ये इंपॉर्टेंट है भाई, बुमला, ला मीन्स पास, और ये कहाँ पे है? अरुणाचल में. जैसे नथुला पिछली बार काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था बिकॉज ऑफ द इनकर्शन फ्रॉम चाइना, और वो इंडिया बांग्लादेश और इंडिया भूटान और चाइना के इंटरजेक्शन पे है, राइट. जिसका डोकलाम आपने सुना होगा, डोकलाम प्लेट्यू, दैट वॉज द इशू, राइट. सो डू नीड टू रिमेंबर अबाउट दिस थिंग ऑल्सो. नेक्स्ट आ रही है, एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम इनहांसेस द सबमर्ज एंड्योरेंस ऑफ द सबमरीन्स सेवरल टाइम्स. नॉन न्यूक्लियर सबमरीन्स टू ऑपरेट विदाउट एक्सेस टू एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन. ये भाई एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम क्या है? इनहांसेस द सबमर्ज एंड्योरेंस ऑफ द सबमरीन सेवरल टाइम्स. अदर टेक्नोलॉजीज ऑफ फ्यूल सेल AIP हैज मेरिट्स एंड परफॉर्मेंस. DRDO इज नाउ सेट टू बिल्ड द फ्यूल सेल कॉल्ड AIP सिस्टम फॉर इंडियन नेवल सबमरीन्स. तो याद रखिए किसके लिए? सबमरीन्स के लिए बनाया जा रहा है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम, जिससे क्या हुआ, नॉन न्यूक्लियर सबमरीन्स टू ऑपरेट विदाउट एक्सेस टू एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन. क्योंकि ऑक्सीजन की नीचे जो होता है, तो न्यूक्लियर सबमरीन कॉन्स्टेंटली पंप कूलेंट जनरेटिंग सम अमाउंट ऑफ नॉइस. ऑन द अदर हैंड, नॉन न्यूक्लियर बैटरी ऑपरेटेड और AIP आर द दिस थिंग. सो यहाँ तक हमने करंट अफेयर्स इस वीडियो में किया. We'll move further with the next section on the current affairs for specially defense oriented. Thank you. Wish you all.